Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads. सऊदी अरब ने पाकिस्तान और चीन के मुश्तरका फाइटर जेट JF-17 थंडर खरीदने में दिलचस्पी का इजहार कर दिया। एक गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी के मुताबिक पाकिस्तानी सऊदी एयरफोर्स और डिफेंस मिनिस्टर ने JF-17 थंडर को खरीदने में दिलचस्पी का इजहार किया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने सऊदी अरब को न सिर्फ JF-17 बेचने की बात की है, बल्कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और मुश्तरका प्रोजेक्ट पर काम करने की ऑफर की है। सऊदी डिफेंस मिनिस्टर सलमान बिन सुल्तान पाकिस्तान के दौर पर आए तो ये तमाम बातें ज़ेर बहस आई, लेकिन इस खबर की अमरीकी ज़राए ने तस्दीक नहीं की, लेकिन इस खदशे का इजहार जरूर किया है कि अगर इसमें सच्चाई है तो सऊदी अरब जो पहले से जंगी सामान के लिए अमरीका का मोहताज था, अमरीका को इससे बहुत फर्क पड़ेगा। मिसाल के तौर पर सऊदी रॉयल एयरफोर्स में अमेरिकी F-15 ईगल और नेक फाइटर्स और कुछ यूरोपीय तैयारे शामिल हैं और कुछ अर्सा पहले ही अमेरिका के सऊदी अरब के साथ $60 बिलियन की डील हुई है, जिसमें नए 84 F-15 जहाज और मौजूदा F-15 जहाज़ों को अपग्रेड करने की डील शामिल है। ये अमरीकी तारीखी हथियारों की सबसे बड़ी डील है और इस डील को मद्देनजर रखते हुए अगर हम ये देखें तो ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ है कि सऊदी अरब का झुकाव आहिस्ता आहिस्ता अमरीका या यूरोपीय ममालिक से हटकर पाकिस्तान और चाइना की टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ना शुरू हो गया है।